चलो टक्कू, 6 बज गई, स्कूल के लिए तैयार हो? हाँ मम्मी। अरे बारिश हो रही है। मम्मी मम्मी, हाँ बाहर बारिश हो रही है, मैं स्कूल नहीं जा पाऊंगा। ठीक है, अभी 7 बजने में टाइम है, जा जाके सो जा। इतनी तेज बारिश हो रही है, 7 बजे तक तो नहीं रुकने वाली। आज तो स्कूल की छुट्टी। एक काम करता हूँ, एक बार उठ के देख लेता हूँ कहीं बारिश बंद तो नहीं हो गई। चलो आज तो स्कूल की छुट्टी। अक्कू हाँ। चल स्कूल जा। अरे मैं नहीं जाऊंगा। तैयार हो चुपचाप, पानी बंद हो गया है। अरे रुक जा, टिफिन तो ले जा।